ऐसे ही गाओ गाओ, कोई सॉन्ग सुनाओ, सॉन्ग सुनाओ मिट्टू, कोई सॉन्ग सॉन्ग सुनाओ मिट्टू, सॉन्ग सुनाओ। और सॉन्ग सुनाओ मिट्टू, सॉन्ग सुनाओ मिट्टू, सॉन्ग सुनाओ मिट्टू, सॉन्ग सुना रहा है मिट्टू। मिट्टू और सॉन्ग सुनाओ। तुम एक अच्छे मिट्टू हो, तुम मोटे हो, चलो कोई सॉन्ग सुनाओ। तुम्हें सॉन्ग गाना आता है? इतना प्यारा प्याला मिट्टू सॉन्ग सुनाता है। देखा इतने बड़े स्टार का हम इंटरव्यू ले रहे, तुम मैं भी तंग कर। देखो कितना बड़ा स्टार है, शक्ल देखो कितना बड़ा स्टार है। देखो इंटरव्यू ले रहे हम इतने बड़े स्टार का, तुम हमें तंग कर रहे। चलो यार स्टार जी को। अच्छा, आपने अपनी जर्नी कैसे स्टार्ट की सिंगिंग की? आप हमें कुछ बताना चाहिए। गा के अच्छा, तो आप क्या गाते थे शुरू में? क्या गाते थे आप? हाँ वो तो हमें पता है, आप गाना गाते थे। आप कितना कौन सा गाना गाते थे आप कौन सा गाना गाते थे? अच्छा, तेरे नाम गाना गाते थे। अच्छा, तो आप क्या, ये आपकी दोस्त है? ये जो बैठी हैं, ये बुमार आंटी, ये आपकी दोस्त है? चलिए ना आप छोड़े, आप बताएं। आपका इंटरव्यू हो रहा है फ़िलहाल। तो आपके कितने दोस्त हैं इस घर में? अच्छा सुने, द प्रिजन ऑफ येलो में आपको कैसा लग रहा था? वो देखिए ये फ़िलहाल फिर से आ गया इंटरव्यू, इसका ये ऑटोग्राफ लेने कुछ गरीब लोग। फ़िलहाल अब ये डांट के भगाएगी ये डांट। अच्छा सुना है, हम आपका इंटरव्यू ले रहे हैं। अच्छा आप ये बताएं कि द प्रिजन ऑफ